Let's cross verify the question number 2 of the subsidiary books. Enter the following transactions in the books of Ketan. 2018 March 1st, sold goods to Sudha Stores 29,000 at 10% trade discount in the sales book. Check it out. 2018 March 1st, invoice number dash, Sudha Stores rupees 26,100. Is it right? You have recorded or not? सब्सिडी बुक बनाए या नहीं बनाए? बनाए तो क्रॉस चेक करो, नहीं बनाए तो फिर छोड़ दो, तो वो मतलब फिर भूल जाओ तुम कि अपने से होएगा. रेड सिंपली आस्क्ड यू टू कंप्लीट ओनली 3 or 4 सब्सिडियरी बुक्स एंड द पोस्टिंग देयर ऑफ एंड यू कुड नॉट डू दैट. व्हाई टू थिंक ऑफ द टेस्ट. परचेज गुड्स फ्रॉम मेघदूत, कितने लोगों ने नहीं किया? Completed today. I'll continue with the cash book now. दरवाजा लगा दे, ये पीछे का दरवाजा लगा दे. बंद कर दे उसको. हाँ, कैश बुक. When I'm talking about some concept at that time, it is expected that you should practice it at home. If you don't practice it, you won't be able to get the grip on that. It's very much necessary. मुझे क्लास में सारे क्वेश्चन सॉल्व करवाने में कोई दिक्कत नहीं है. I can get it done. But you have to solve it on your own also. और ऐसा तो था नहीं कि अपने पास क्वेश्चन नहीं थे. And you had the whole day holiday. When we started understanding the concept of subsidiary books, we understood the point that purchase book is what we prepare for recording the purchase related transactions, that too the credit purchases. We prepare the sales book for the purpose of recording the credit sales of goods. Similarly, purchase and sales return book we prepare for return of those goods which are sold on credit or purchased on credit. Now, these were primarily focusing only on the credit transactions, because for all cash and bank related transactions, we have the cash book. Now, what happens is, when it comes to the cash book, you will have the consistent receipt of money as well as payment of money. And that's why for all cash or bank transactions, we are preparing the cash book. And as I said, that there are the continuous receipts as well as payments of cash, as well as receipts or payments through bank. Therefore, the cash book, instead of being prepared in a statement form, we get it prepared in the form of an account. So, it is prepared in an account form to record all receipts and payments. Now, understand a point in here. When I am preparing the cash book, within that I am having the cash account, within that I am having the bank account, and because of that I am not expected to prepare a separate cash account or a separate bank account. Why so? Kyunki in my cash book itself I am having the transactions related to cash and bank.
तो कैश से रिलेटेड कैश ट्रांजैक्शन में या बैंक से रिलेटेड कैश ट्रांजैक्शन में जो कुछ भी इफेक्ट होते हैं वो हमारे कैश बुक में ही कंप्लीट हो जा रहे हैं, और इसीलिए कैश बुक के कैश कॉलम का बैलेंस इज माय कैश अकाउंट का बैलेंस, कैश बुक के बैंक कॉलम का बैलेंस इज माय बैंक अकाउंट का बैलेंस, एंड देयरफॉर द कैश बुक नो कैश और बैंक अकाउंट टू बी प्रिपेयर्ड सेपरेटली एज द इफेक्ट रिलेटेड टू कैश और बैंक इज डन इन कैश बुक इटसेल्फ। ऑलराइट, बैलेंस ऑफ कैश कॉलम इज कैश अकाउंट बैलेंस एंड फॉर बैंक कॉलम इज बैंक अकाउंट बैलेंस। तो जब कभी भी हम लोग कैश बुक बना रहे हैं, क्योंकि हमारे कैश कॉलम का बैलेंस हमें कहता है कि ये कैश अकाउंट का बैलेंस है, क्योंकि हमें बैंक अकाउंट का बैलेंस बता रहा है कि ये बैंक अकाउंट का बैलेंस है, इसीलिए हमें अलग से कोई भी कैश अकाउंट या बैंक अकाउंट बनाने की आवश्यकता नहीं है। इज द पॉइंट राइट? नाउ द इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट दैट कम्स इज कि कैश बुक बनाया कैसे जाए। कैश बुक कैन बी सिंगल कॉलम कैश बुक, कैश बुक। इन दिस सिंगल कॉलम कैश बुक वी रिकॉर्ड ओनली कैश रिसीट्स और पेमेंट्स। वी डू नॉट रिकॉर्ड द बैंक रिसीट्स और बैंक पेमेंट्स इन अवर कैश बुक विथ अ सिंगल कॉलम। क्यों? क्योंकि यहां पे दोनों साइड में, हमारे कैश बुक के दोनों साइड में हमारे पास सिर्फ एक अमाउंट कॉलम होता है जिसमें हम लोग कैश आया हुआ या कैश पे किया हुआ रिकॉर्ड करते हैं। जहां तक बात होती है चेक इश्यूड, चेक डिपॉजिटेड की, वो ट्रांजैक्शंस इन दिस केस विल गेट रिकॉर्डेड इन जर्नल। अगर किसी भी कस्टमर को हमने डिस्काउंट अलाउ किया है या किसी भी सप्लायर से हमें डिस्काउंट मिला है, सच डिस्काउंट्स गेट रिकॉर्डेड इन आवर जर्नल ओनली व्हेन वी आर प्रिपेयरिंग सिंगल कॉलम कैश बुक। सो इन दिस केस द बैंक ट्रांजैक्शंस अदर देन कैश डिपॉजिट और विड्रॉवल गेट्स रिकॉर्डेड इन जर्नल एंड नॉट इन आवर कैश बुक। इवन डिस्काउंट्स
allowed or received will be recorded in what? In journal. मतलब हमारे सिंगल कॉलम कैश बुक में हमें सिर्फ और सिर्फ कैश रिसीट्स या कैश पेमेंट्स मिलेगी, ना ही डिस्काउंट रिकॉर्ड होगा, ना ही बैंक के ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड होंगे. कब? जब आप सिंगल कॉलम कैश बुक बना रहे हो, क्योंकि आपके पास अमाउंट कॉलम कैश बुक के दोनों साइड्स में सिर्फ एक ही है जिसमें आप सिर्फ कैश रिकॉर्ड करना चाहते हो, बाकी कुछ भी नहीं. इज इट नॉट राइट? सेकेंड वन विच इज अ डबल कॉलम कैश बुक. डबल कॉलम कैश बुक टेक्निकली देखा जाए तो डबल कॉलम कैश बुक का मतलब होता है कैश बुक विद डिस्काउंट कॉलम. हालांकि प्रैक्टिकली हम लोग कैश बुक विद बैंक कॉलम, पानी पड़ता है, हम लोग कैश बुक विद बैंक कॉलम को भी डबल कॉलम कैश बुक कह सकते हैं. बट थियोरेटिकली जब भी कहा जाएगा व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अ डबल कॉलम कैश बुक, इट इज ऑलवेज कैश बुक विथ the discount column only. So write down the points below that. When a cash book is prepared with two columns on each, two amount columns on each side, comma, it is a double column cash book. Next point. In a double column cash book, we record cash and discount transactions. We record cash and discount transactions Next point. Practically speaking, a cash book with the bank column can also be termed as a double column cash book. Next point. The debit side discount column represents discount allowed. Whereas
the credit side is identified, the credit side is identified as discount received. The credit side is identified as discount received. And then comes our triple column cash book. This is also called as the multiple column cash book or triple column cash book. Here we'll have the columns as what? Amount column on each side for cash, bank, and discount. Is the point right? All cash and bank transactions along with cash discounts are recorded in triple column cash book. Correct? Now, if I am preparing my cash book, and if in my cash book I am identifying the transactions, if this is my cash book, I am going to record all the transactions in this cash book of mine. The columns will be date, particulars and amount on the debit side, and date, particulars, amount on the credit side. Now in this case, if you'd observe, on both the side there is only one amount column in this cash book of mine. And when there is only one amount column in this cash book, we will consider this as only a single column cash book. We do not consider that as double or triple or multiple column cash book. Kyun? Kyunki isme hum log sirf aur sirf cash ke transactions record kar sakte hain. Hum log bank mein paisa jama karwaya hua, bank se paisa withdraw kiya hua record kar sakte hain. Par hum log bank mein directly deposit kiye gaye checks, बैंक से डायरेक्टली इश्यू किए गए चेक्स, डिस्काउंट अलाउ किया गया किसी कस्टमर को या डिस्काउंट मिला हुआ किसी सप्लायर से, वो इस कैशबुक में रिकॉर्ड नहीं होंगे. ऑलराइट? व्हेयरएज व्हेन आई एम प्रिपेयरिंग अ डबल कॉलम कैशबुक, एज आई सेड, टेक्निकली डबल कॉलम कैशबुक का मतलब हमेशा से कैशबुक विद डिस्काउंट कॉलम रहा है. हालांकि प्रैक्टिकली हम लोग कह सकते हैं कि हम लोग कैश और बैंक का कॉलम बना रहे हैं, डिस्काउंट का कॉलम नहीं बना रहे हैं, तो वो भी डबल कॉलम ही हो गया ना, क्योंकि एक कॉलम आपके पास कैश के लिए हो गया, एक कॉलम आपके पास बैंक के लिए हो गया, तो डबल कॉलम ही हो गया. बट दैट इज ओनली फॉर प्रैक्टिकल पर्पज. टेक्निकली जब भी सवाल पूछा जाएगा, अगर ट्रू और फॉल्स में क्वेश्चन पूछा जाता है, अ डबल कॉलम कैश बुक मीन्स कैश बुक विद बैंक कॉलम, आंसर इज फॉल्स. व्हाई? Because technically, always remember, when I have to prepare a double column cash book, it will only include the cash book with discount column and not the cash book with bank column. Is the point right? Aur teesra jo hota hai hamare paas, that is the cash book with bank and discount column as well. And therefore, that kind of, such kind of cash book is considered as the triple or multiple column cash book. The most used format of the cash book is the triple or multiple column cash book. So, isme hamare paas column kya honge?
date, particulars, cash, bank, discount allowed, credit side में date, क्रेडिट साइड वाला डिस्काउंट विल बी डिस्काउंट रिसीव्ड। क्योंकि डेबिट साइड वाला क्या डिस्काउंट अलाउड क्यों है, क्योंकि वो खर्च है, और क्रेडिट साइड वाला डिस्काउंट ये इनकम है। डिस्काउंट इज अ नॉमिनल अकाउंट, डेबिट द एक्सपेंसेस दैट्स व्हाई वी आर राइटिंग इट ऑन डेबिट, क्रेडिट द इनकम्स दैट्स व्हाई वी आर राइटिंग इट ऑन क्रेडिट। ऑन टॉप ऑफ दैट हम डिस्काउंट अलाउ कब करेंगे, जब हमें पैसा मिल रहा होगा तब या नहीं। सो एट द टाइम ऑफ रिसीट्स वी अलाउ द डिस्काउंट, दैट्स व्हाई डिस्काउंट इज रिटन ऑन द रिसीट साइड। द डेबिट साइड इज ऑल्सो कॉल्ड एज द रिसीट साइड और द डेबिट साइड, वेर एज क्रेडिट साइड इज ऑल्सो कॉल्ड एज द पेमेंट साइड ऑफ द कैश बुक और क्रेडिट। तो डिस्काउंट रिटन ऑन द रिसीट साइड विल ऑलवेज बी डिस्काउंट अलाउड, डिस्काउंट रिटन ऑन द पेमेंट साइड, क्योंकि पेमेंट के समय डिस्काउंट मिलेगा ना, दैट्स व्हाई दैट विल बी कॉल्ड एज द डिस्काउंट रिसीव्ड। सो व्हाट ऑल वी आर गोइंग टू रिकॉर्ड इन दिस, फर्स्ट वी विल बी रिकॉर्डिंग ऑल कैश रिसीट्स ऑन द डेबिट साइड। क्यों? क्योंकि कैश का रूल क्या है, कैश बीइंग अ रियल अकाउंट, व्हाट इज द रूल, डेबिट व्हाट कम्स इन, क्रेडिट व्हाट गोज आउट। तो जब कैश आ रही है तब आपको कैश को डेबिट करना होता है या नहीं, दैट्स व्हाई ऑल कैश रिसीट्स विल बी रिटन ऑन द डेबिट साइड, वेयर एज ऑल कैश पेमेंट्स विल कम ऑन द क्रेडिट साइड ऑफ कैश बुक और नॉट। क्यों? क्योंकि डेबिट व्हाट कम्स इन, क्रेडिट व्हाट गोज आउट, अप्लाइंग द सेम रूल दिस कैश बुक फॉर्मेट इज प्रिपेयर्ड। ये कोई रैंडम फॉर्मेट नहीं बनाया हुआ है, हमारे जो बेसिक अकाउंटिंग के रूल्स हैं उसको अप्लाई करके, उसको चेक करके ये कॉलम्स बनाए गए हैं। देन इफ आई एम डिपॉजिटिंग द मनी इन टू द बैंक, इन सच केस बैंक इज द रिसीवर ऑफ बेनिफिट और नॉट, therefore all deposits into the bank, चाहे आप cash जमा करवाओ चाहे आप check जमा करवाओ, all deposits into the bank will get recorded in my cash book onto the debit side, whereas all the bank withdrawals, मैंने अगर bank से पैसा withdraw किया, चाहे वो office के use के लिए करूं, चाहे वो personal use के लिए करूं, चाहे मैं supplier को check issue कर रहा हूं या किसी को ऑनलाइन पेमेंट कर रहा हूं, इन दीज ऑल केसेस बैंक विल बी कंसिडर्ड एज गिवर ऑफ बेनिफिट और नॉट। वापस रूल वही अप्लाई कर रहे हैं हम लोग, बैंक का पर्सनल अकाउंट का रूल, व्हाट इज दैट, डेबिट द रिसीवर एंड क्रेडिट द गिवर। जब भी हम लोग बैंक में किसी भी तरह के पैसे जमा करवा रहे हैं तो बैंक इज द रिसीवर ऑफ बेनिफिट और नॉट, सो वी डेबिट इट। और जब भी हम लोग बैंक से पैसा विड्रॉ कर रहे हैं, इन दैट केस बैंक इज द giver of benefit and therefore we credit the bank in that case. Is the point right? And as I have written it already, I'm just reiterating the same, the discounts allowed will come on to the debit side of cash book. Kyun? Kyunki rule is what? Nominal account ka, debit all kharchas and credit all incomes or not? Discount allowed is a kharcha. So we record it on the debit side and discount received is our income. That's why we record it on credit side of our cash book. Did you people understand this? So iska matlab maine
अगर मेरे कैशबुक के डेबिट साइड में कोई से भी ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड किए हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि उससे रिलेटेड कैश या बैंक का इफेक्ट यहीं खत्म हो चुका है या नहीं। या फिर अगर मैं कैशबुक के क्रेडिट साइड में कोई ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड कर रहा हूं तो उससे रिलेटेड जो मेरे कैश या बैंक के रिलेटेड ट्रांजैक्शन इफेक्ट हैं वो वहीं खत्म हो गए या नहीं। तो अगर मैं कैशबुक के डेबिट में रिकॉर्ड कर रहा हूं मतलब कैश डेबिट हो चुका, कैशबुक के डेबिट में मैं बैंक कॉलम में कुछ रिकॉर्ड कर रहा हूं तो मतलब बैंक डेबिट हो चुका, तो एक इफेक्ट तो उस ट्रांजैक्शन का वहीं खत्म हो गया। अब बचा सिर्फ सेकंड इफेक्ट और नॉट, एंड दैट सेकंड इफेक्ट विल बी गिवन इनटू व्हाट, इनटू दैट रिस्पेक्टिव अकाउंट और नॉट। इसीलिए उस दिन जो हमने समरी बनाई थी अगर आप ऑब्जर्व करोगे, कैशबुक जो जब हमने लिखा था उसमें डेबिट इफेक्ट क्या लिखा था, ट्रांजैक्शंस रिकॉर्डेड ऑन क्रेडिट विल बी पोस्टेड टू द डेबिट ऑफ रिस्पेक्टिव अकाउंट एंड ट्रांजैक्शंस रिकॉर्डेड ऑन डेबिट विल बी पोस्टेड टू क्रेडिट ऑफ रिस्पेक्टिव अकाउंट। सो these all transactions which we have recorded in our cashbook debit side are posted to credit of respective account. Is it point right? And these all transactions which are recorded in the credit will be posted to what? To debit of respective account. Are you able to understand this? So what transactions I have recorded in the debit side of my cash book will go to the credit of respective account and what transactions I have recorded in the credit of my cash book will go to the debit of respective account. Barabar hai? Sahi ja rahe hum log? Now, one last point of the cash book and that is cash book ka balance cash book mein hi nikala jata hai to identify what is the balance on account of cash or what is the balance on account of bank, kyunki isme aapke paas debit credit dono hai ya nahi. Isiliye cash book ke credit side mein agar main likhta hu by balance carried down, matlab ye main closing balance identify karne ki koshish kar raha hu ya nahi. Closing balance of cash book, cash column will always be written on the credit side. क्योंकि cash column में किसी भी point पे credit balance नहीं होता है, cash column में हमेशा debit balance ही होता है. Whereas bank column में आपके पास debit balance भी हो सकता है या फिर credit balance भी हो सकता है, क्योंकि आपको bank पैसा ज्यादा withdraw करने को allow कर सकती है as compared to what you have deposited. That's called as bank overdraft. तो आपके cash book के bank column में आप लिख सकते हो on the debit to balance carried down, not in the cash column. क्योंकि cash column में कभी भी credit balance नहीं होगा, but bank column में हो सकता है या नहीं? इसीलिए cash book के bank column का balance is called as favorable balance if it is written on the credit side. This is your favorable balance. And if the balance is written on the debit side, this balance is called as overdraft. Kyun overdraft? Kyunki aapne deposits
किए हुए पैसे से ज्यादा विड्रॉ किया है, ऑफ कोर्स विद द परमिशन ऑफ द बैंक ओनली, खुद के मन से नहीं. इफ द बैंक डू नॉट परमिट, यू कैन नॉट विड्रॉ मोर देन व्हाट यू हैव डिपॉजिटेड. ऑलराइट, नाउ इन दिस केस प्लीज रिमेंबर दिस, डेबिट साइड वाला डिस्काउंट कॉलम ये हमारे लिए खर्च है और क्रेडिट साइड वाला डिस्काउंट कॉलम ये हमारे लिए इनकम है या नहीं. हम लोग इनकम को एक्सपेंस के साथ डायरेक्टली बैलेंस नहीं कर सकते हैं, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, ये जो हमने डिस्काउंट्स के कॉलम की टोटल ली है, इन टोटल्स को अलग से पोस्ट करेंगे. कहां? डिस्काउंट अलाउड इज माय एक्सपेंस, है ना. सो टोटल ऑफ डिस्काउंट कॉलम विल बी पोस्टेड टू डेबिट ऑफ डिस्काउंट अलाउड अकाउंट, इज राइट. वेयर एज यहां जो हमने डिस्काउंट रिकॉर्ड किया ये हमारे लिए इनकम है या नहीं. सो दिस विल बी पोस्टेड टू व्हाट, पोस्टेड टू क्रेडिट ऑफ डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट. कौन से ट्रांजैक्शन कैसे रिकॉर्ड करते हैं ये समझ आया, कैशबुक में कौन कौन से टाइप के ट्रांजैक्शंस आएंगे ये समझ में आया, और कैशबुक में अगर रिकॉर्ड करते हैं तो कैशबुक का पोस्टिंग कैसा करना है ये समझ में आया. इज इट पॉइंट राइट, दैट इज वेरी मच इंपॉर्टेंट, क्योंकि अब तक जितने भी आपने सब्सिडियरी बुक सीखे हैं वहां से मैंने कहा था दो दो पोस्टिंग इफेक्ट आएंगे, इंडिविजुअल ट्रांजैक्शंस का पोस्टिंग इफेक्ट अलग और टोटल का पोस्टिंग इफेक्ट अलग. ये हमने अब तक के जितने भी सब्सिडियरी बुक बनाए थे वहां पे रूल फॉलो किए थे, पर जहां बात आ जाती है फॉर द पोस्टिंग ऑफ कैश बुक, क्योंकि हम लोग अलग से कैश अकाउंट या बैंक अकाउंट नहीं बना रहे हैं, इसीलिए हमारे कैशबुक में से कैश या बैंक से रिलेटेड ट्रांजैक्शन का सिर्फ एक पोस्टिंग इफेक्ट होता है, जो कि डेबिट में लिखे गए ट्रांजैक्शंस को रिस्पेक्टिव अकाउंट के क्रेडिट साइड में होगा और क्रेडिट में लिखे गए ट्रांजैक्शंस का रिस्पेक्टिव अकाउंट के डेबिट साइड में. हालांकि डिस्काउंट कॉलम के अभी भी दो पोस्टिंग इफेक्ट होंगे. पहला पोस्टिंग इफेक्ट जिस जिस व्यक्ति को आपने डिस्काउंट अलाउ किया है उनके क्रेडिट साइड में, क्योंकि डेबिट में लिखा गया ट्रांजैक्शन तो उनके क्रेडिट पे जाएगा, है ना. और डिस्काउंट रिसीव हुआ है जिन जिन व्यक्तियों से हमको, उनको डेबिट किया जाएगा इंडिविजुअली. और दूसरा पोस्टिंग इफेक्ट डिस्काउंट कॉलम का क्या होगा, टोटल ऑफ डिस्काउंट कॉलम डेबिट साइड रिसीट साइड विल गो टू द डेबिट ऑफ डिस्काउंट अलाउड अकाउंट एंड टोटल ऑफ डिस्काउंट कॉलम क्रेडिट साइड पेमेंट साइड विल गो टू द क्रेडिट ऑफ डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट. वहां हम लोग क्या लिखेंगे, टू ट्रेड रिसीवेबल्स अगर डिस्काउंट अलाउड कॉलम अकाउंट के टोटल में है, और बाय ट्रेड पेएबल अगर हम लोग डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट के क्रेडिट साइड में लिख रहे हैं तो. इज द पॉइंट राइट, क्लियर सबके लिए. सो आई स्टॉप बाय हियर, टुमारो ऑनवर्ड्स वी वांट टू मीट एट 8:15 ओनली, 8:30 नहीं 8:15. ये इनकी चिलचिल मेरे को रोज की नहीं चाहिए. And you people are not expected to come before 9. So that's it. We'll meet tomorrow.